सो हाय, मैं हूं अकबर खान और मैं अभी नेपाल टूरिज़्म बोर्ड के पास हूं। और ये रहा मेरा परमिट और ये रहा नेपाल टूरिज़्म बोर्ड। लाइफ में फ़र्स्ट टाइम मनांग ट्रैक के लिए निकला हूं, वो भी नेपाल में। ये मैं इससे जा रहा हूं यार, अभी सोलो बाइक। रास्ते बहुत ही खतरनाक होने वाले हैं। यहाँ से मेरे को जाना है अभी 400 किलोमीटर, लगभग 5 घंटे। और तब तक फ़ोन का मैप से चलूँगा, उसके बाद मेरे को ये मैप से चलना होगा। सो मिलते हैं मनांग में।